गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस, आज हम लाए हैं अमेज़ॉन से कुछ चीज़ जो कि बहुत बड़ा है और बॉश कंपनी का है और हमको दुकान में अवेलेबल नहीं था तो हमने इसे अमेज़ॉन से मंगा लिया है। तो चलिए आप गेस करिए ये कौन सा है। जब तक हम इसकी अनबॉक्स करते हैं। हमको इसके पूरे चीज़ें बोलने के लिए इंस्टॉलेशन के लिए आने वाले हैं 2 घंटे बाद, जब मैं आपको पूरा उसका डिटेल सुन के बता दूंगा। तो मैं अगले वीडियो में आपको इसका चीज़ बताऊंगा। कैसा लगा हमारा डिशवॉशर? अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल।